सड़क के बीचों बीच नाले का यह प्लेट टूटा हुआ है, लेकिन किसी को कोई मतलब नहीं। सभी लोग आते हैं और किनारे से चले जाते हैं। कोई इसका परवाह ही नहीं करता। लेकिन जब एक बाइक वाला आता है तो भाई देखिए क्या करता है। पहले अपने बाइक को साइड में लगाता है और उस टूटे हुए जगह पर जाकर अच्छे से उस प्लेट को निकालता है। बड़ी मुशक्कत करने के बाद भाई ये उस स्लेब को निकाल पाता है और अच्छे से मरम्मत करने की कोशिश करता है। दोस्तों, ये होती है असली देशभक्ति कि दूसरों की सहूलत हो, कि किसी को मुसीबत ना हो पाए। भाई के लिए एक लाइक जरूर कर दें।